बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से हों। तो ये मैं बेटे की फरमाइश पे चिकन कॉर्न सूप बना रही हूँ। तो चिकन जो है एक ब्रेस्ट पीस मैंने बॉईल कर लिया था, फिर उसको बॉईल करके श्रेड कर लिया है। अभी मैं जो है उसमें मैंने पानी डाल लिया। अभी मैं जो है इसमें कॉर्न डालती हूँ। बेबी कॉर्न्स होते हैं ना, वो कैन वाले हैं मेरे पास, वो मैं डालूँगी इसमें। ये देखिए मेरे पास ये मेरे पास कॉर्न है कैन वाले, तो ये मैं इसमें डाल रही हूँ और मेरे बेटे को बहुत पसंद है। कैन का पूरा डब्बा मैंने इसमें डाल लिया। अब जो है इसमें मैं नमक और काली मिर्च डाल रही हूँ। थोड़ा सिरका डालेंगे इसमें। वन टेबल स्पून अब इसमें थोड़ा सा चिली सॉस डालें, अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जितना स्पाइसी रखना है आपको। बस मैंने तो इतना ही डाल लिया। अब थोड़ा सा मैं इसमें स्वीट सोया सॉस भी डाल रही हूँ, बस हल्का सा ही, इसलिए कि फिर ज़्यादा इसमें बहुत ज़्यादा टेस्ट आता है, अच्छा नहीं लगता फिर। अब मैं इसमें, अभी ये उबलने लगा है, तो मैं इसमें 3 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ। इसको आहिस्ता आहिस्ता डालें। ये देखिए थिकनेस इसमें आ गई है। अब ये इसमें बॉयल आ गए हैं, तो अब मैं लास्ट में इसमें एक एग डाल रही हूँ। पहले इसको मिक्स करें एग को, और फिर मैं इसमें अब जो है सूप इज़ रेडी। इसको अच्छी तरह से थोड़ा सा, हाँ, अब बस अब जो है थोड़ा सा बॉयल आ गया ना, मैं इसको ये फ्लेम ऑफ करती हूँ। मैं इसको सर्व करूँगी, फिर बाद में इसमें चिली सॉस और सोया सॉस, सिरका और हरी मिर्चें जो। तो चिकन कॉर्न सूप रेडी है। मैंने इसमें थोड़ा चिली सॉस भी डाला है और हरी मिर्चें, आप लोग की मर्ज़ी है इस पे के ऊपर काली मिर्च डालें या फिर सोया सॉस डालें और सिरका और भी डालें। मैं तो इसके अंदर डाल चुकी हूँ। तो चलिए मैं अपना सूप एंजॉय करती हूँ। ज़रूर बनाइए, इस सर्दी के सीज़न में बहुत ही अच्छा होता है ये, बच्चों के लिए और आप सब के लिए। चलिए आप लोगों से चाहती हूँ इजाज़त। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।